तो क्या आपके घर भी रात के चावल बचे हैं तो फटाफट उसमें मिला लीजिए मैगी मसाला, रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा नमक और इसे हाथों से अच्छे से मिला लीजिए। उसके बाद आपके घर में जितनी भी सब्जियां बची हैं उसको अच्छे से काट लीजिए और थोड़े से तेल में हम डालेंगे यहाँ पे राई और जो सारी सब्जियां हमने यहाँ पे चॉप की हैं उन सबको डाल दीजिए। थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है, इसको अच्छे से सॉटे करने के बाद लास्ट में डाला है सोया सॉस और इसको अच्छे से मिलाया है। और जो हमारे बचे हुए चावल हैं जिसमें हमने मसाले मिलाए थे वो हम इसमें डाल देंगे और बस 5 मिनट में बनने वाले फ्राइड राइस एकदम रेडी है। आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। चैनल पे न्यू है तो बेल आइकन दबा देना और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। बाय बाय।